एनिमे के 5 ऐसे करेक्टर जिनको उनकी पावर कुछ ना कुछ खाने से मिली थी। नंबर 5 पे आता है डेकू। डेकू को उसकी पावर ऑल माइट का हेयर खाने से मिली थी। नंबर 4 पे आता है काफका। काफका एक नॉर्मल ह्यूमन था, लेकिन एक दिन वो काइजू को खा लेता है और फिर वो भी बन जाता है एक काइजू। नंबर 3 पे आता है लूफी। लूफी को उसकी पावर एक डेविल फ्रूट खाने से मिली थी। नंबर 2 पे आता है यूजी इतादोरी। यूजी इतादोरी को उसकी पावर सुकुना की फिंगर खाने से मिली थी। और नंबर 1 पे आता है एरन येगर। एरन येगर को उसकी पावर एक टाइटन को खाने से मिली थी।